नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ, हैरान हो जाएंगे जब जानेंगे बेर खाने के चमत्कारिक फायदे। आइए जानते हैं इसके बारे में। बेर के बहुत ही चमत्कारी फायदे होते हैं हमारे शरीर के लिए। बहुत रोगों से बचाता है बेर। तो आइए जानते हैं बेर खाने के फायदे। बेर में कैंसर की कोशिका को बढ़ने एवं रोकने का गुण पाया जाता है, जिसके द्वारा कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से बचाव में मदद मिलती है। अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो बेर खाना चाहिए आपको, क्योंकि बेर में कैलोरी ना के बराबर होती है। बेर में 18 प्रकार के जरूरी अमीनो एसिड पाए जाते हैं, जो बॉडी में प्रोटीन के संतुलन को बनाए रखते हैं। बेर खाने से हम अनिद्रा वाली बीमारी से बचे रहते हैं, जिसका हमें सामना नहीं करना पड़ता है, जो बहुत सारी बीमारियों का कारण बनती है। मेडिकल रिसर्च के अनुसार बेर के सेवन से लो ब्लड प्रेशर, एनीमिया, लीवर आदि की परेशानी समाप्त हो जाती है। इसे खाने से शरीर में ट्यूमर सेल्स पैदा नहीं हो पाते हैं। बेर में कैल्शियम एवं आयरन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए बेर को खाने से आपकी हड्डी मजबूत होती है। बेर का जूस खांसी और फेफड़ों से संबंधित बीमारी और फीवर के उपचार में बहुत ही अधिक फायदेमंद है। ये एक रामबाण की तरह काम करता है। बेर को लस्सी के साथ खाने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है। बेर को प्राकृतिक रक्त शोधक के रूप में जाना जाता है। बेर को खाने से खून साफ होता है और खून में जो मिली अशुद्धियां होती हैं वो दूर होती हैं, जिससे हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। बेर खाने से कब्ज की समस्या से भी बचा जा सकता है और हमारी पाचन क्रिया मजबूत होती है। आयुर्वेद के अनुसार बेर दिल की सेहत के लिए भी बहुत अधिक लाभकारी होता है। बेर खाने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू। दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सभी वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।